डॉक्टर मार्क वर्कले मसीह अगुवाई विश्वविद्यालय के संस्थापक हैं और परमेश्वर की आवाज को सुनने की उनकी अग्रिम शिक्षा के लिए प्रसिद्ध हैं। 1972 से उन्होंने 6 महाद्वीपों पे प्रभु की देह को पवित्र आत्मा के साथ घनिष्ठता से जीना सिखाया है। इस विषय का शीर्षक है परमेश्वर की आवाज को कैसे सुने। मार्क हमें सिखाते हैं कि बाइबल के अनुसार दर्शन और लेख को मिलाकर किस प्रकार परमेश्वर की ओर से आने वाले स्वाभाविक विचारों को हम जान सकते हैं। इस विषय का लक्ष्य यह है कि प्रतिदिन आप परमेश्वर की ओर से सुनकर लिखें। ऐसा करने के द्वारा आप जीवित परमेश्वर से बात कर सकते हैं। यह इसका 9वां सत्र है। इस विषय का नाम है दोनों तरफ से वार्तालाप। We want to welcome you back to this next session of How to Hear God's Voice. कैसे परमेश्वर की आवाज को सुन सकते हैं, उसके अगले सत्र में हम आपका स्वागत करते हैं। God is so passionate for you to hear His voice that He let His Son, Jesus Christ, die on Calvary. परमेश्वर आपके साथ बात करने के लिए तरस रहा है, इसीलिए उसने अपनी बेटे यीशु को काल्वरी क्रूस पर मरने दिया। He wants to restore you and I to the Garden of Eden, आपको और मुझे वो दोबारा एदन की वाटिका में ले जाना चाहता है, where every single day we can go for a walk with the Lord and hear His voice. जहाँ प्रतिदिन हम परमेश्वर के साथ चल सकते हैं और परमेश्वर की आवाज को सुन सकते हैं। And my prayer is that through this series, that's what's happening in your life. मेरे प्रार्थना यह है कि इस सत्र के दौरान आपके जीवन में यही हो रहा है। Every single morning you're getting up and saying, "Good morning, Lord, what do you want to say to me?" हर एक सुबह आप उठ के ये कहते हैं कि सुप्रभात परमेश्वर, आप मुझसे क्या कहना चाहते हैं। And you spend at least 5 minutes just fixing your eyes on Jesus, tuning the flow, and journaling. अब 5 मिनट तक अपने ध्यान यीशु पर लगाए, उसकी आवाज को सुने और लिखना शुरू करें। 4 keys to hearing God's voice. परमेश्वर की आवाज सुनने के लिए 4 कुंजियां। Quiet ourselves down, अपने आप को शांत करें, fix our eyes on Jesus, अपनी आंखों को यीशु पर लगाएं, tune to spontaneity, स्वाभाविक विचार की ओर ध्यान दें and journal. और लिखना शुरू करें। And we can say this, हम ये कह सकते हैं, hearing God's voice is as simple as परमेश्वर की आवाज सुनना इतना आसान है। quieting yourself down, अपनी आप को शांत करें, fixing your eyes on Jesus, अपनी आंखों को यीशु पर लगाएं, tuning to spontaneity, स्वाभाविक विचार को आने दें and writing. और उसको लिखना शुरू करें। It's a nice sentence to memorize. और ये बहुत ही आसान तरीका है याद करने का। Because then when people ask you how to hear God's voice, you can give them a good, concrete answer. और जब लोग आपको पूछते हैं कैसे परमेश्वर की आवाज को सुन सकते हैं, आप उनको एक ठोस जवाब दे सकते हैं। So in this session, we're going to talk about journaling or writing out our prayer time with God. और इस सत्र में अभी हम सीखने जा रहे हैं किस प्रकार परमेश्वर की आवाज को सुन के हम लिख सकते हैं। The Bible is full of hundreds of chapters of journaling. और बाइबल जो है सैकड़ों पन्ने ऐसे हैं जो परमेश्वर से सुनकर लिखी हुई है। The Psalms is 150 chapters of a man writing out his prayer time. और भजन में 150 ऐसे अध्याय है, एक व्यक्ति परमेश्वर से सुनकर लिख रहा है। The book of Revelation is 22 chapters of a man writing out his dreams and visions for God. प्रकाशित वाक्य 22 अध्याय, एक व्यक्ति अपने स्वप्न और दर्शन को परमेश्वर से पाके लिख रहा है। And all the prophets are examples of people writing out their two-way dialogue back and forth with God. और सारे नबियों का पुस्तक में हम देखते हैं कि वो परमेश्वर से जो बात किए और परमेश्वर जो बात किया, नबियों ने उसे लिख डाला। And I used to think that I was full gospel because I spoke in tongues. और मैं ये सोचता था कि मैं संपूर्ण सुसमाचार को दर्शाता हूँ क्योंकि मैं अन्य भाषा बोलता हूँ। And God said, "Mark, you're not really full gospel, you're just fuller than you used to be." और परमेश्वर ने मुझे कहा कि मार्क तू आधा सुसमाचार है क्योंकि जितना तो संपूर्ण था इतना नहीं है। He said there's major sections of scripture you've never begun to do yet. और क्योंकि अभी बहुत से ऐसे वचन है जिसके बारे में तुझे जानकारी नहीं है। And so he asked me to begin to journal. और तब परमेश्वर मुझे कहा कि तू लिखना शुरू कर। And I'm asking you, will you begin to journal also? और मैं आपको भी कहता हूँ, आप भी लिखना शुरू करें। Now there's several values to journaling. और लिखने के लिए कई तरीकों का इस्तेमाल कर सकते हैं। And we've covered a couple of them already. और कुछ तरीकों का हम व्यवहार कर चुके हैं। Because when you journal, it lets you write in faith for 5 or 10 or 15 minutes. और जब आप लिखना शुरू करते हैं, विश्वास के साथ 5, 10 या 15 मिनट तक लिखते रहें। Because you know that you can test the flow later on. क्योंकि आप जानते हैं जो आप लिखे हैं
बाद में आप उसको परख सकते हैं। And because you can test it later, you don't have to test it while you're receiving it. और क्योंकि आप बाद में उस लेख को परख सकते हैं, इसीलिए जब आप लिख रहे हैं उस समय उसे आपको परखने की आवश्यकता नहीं है। Because if you try to test while you're receiving it, you shut the door and you turn the voice of God off. और जब आप लिखते समय उसे परखना शुरू करते हैं, तब आप द्वार बंद कर देते हैं और परमेश्वर की आवाज को नहीं सुनते हैं। Because those who come to God must come in faith. क्योंकि जो परमेश्वर के पास आना चाहते हैं, बाइबल कहता है कि विश्वास के साथ आएं। So journaling lets me stay in the faith mode for 5 or 10 or 15 minutes. और जब हम लिखते हैं, विश्वास के आधार पर 5, 10 या 15 मिनट तक लिखना शुरू करें। And because of that, I can receive an entire page from God. उसके आधार पर परमेश्वर की ओर से मुझे एक पूरा पन्ना लिखने के लिए मिल सकता है। People sometimes get one-liners from God, but with journaling, you can get whole pages from God. और कई बार लोग जो है एक लाइन परमेश्वर की ओर से पाते हैं, लेकिन जब सुन के लिखना शुरू करेंगे, परमेश्वर आपको एक पन्ना देगा। And journaling keeps my mind occupied. It gives it something to do when I'm praying. और जब मैं प्रार्थना करके लिखता हूँ, तब मेरे दिमाग में ये काम चल रहा होता है। Because my mind would like to do something. क्योंकि नहीं तो मेरे दिमाग कुछ और करना शुरू करेगा। And if I just say, shut up because I'm hearing the voice of God right now, it doesn't shut up. और जब मैं कहता हूँ दिमाग तो बंद हो जा, मैं अभी परमेश्वर की आवाज को सुन रहा हूँ, दिमाग बंद नहीं होता। It says, I'm going to sit there and critique every single word that comes and decide if it came from God or not. और मैं यहाँ बैठ के मैं सोचूंगा, दिमाग कहता है कि जो कोई भी वचन तुझे मिल रहा है वो परमेश्वर की ओर से है या नहीं। And I don't want my mind doing that because that'll move me into doubt and it'll cut off the flow. और क्योंकि मैं नहीं चाहता कि मेरे दिमाग वो रुकावट डाले, क्योंकि मैं चाहूंगा कि मैं परमेश्वर से सुनूं और लिखता रहूं। And so I say to my mind, why don't you help spell these words correctly? और तब मैं अपने दिमाग से कहता हूँ, जब मैं लिख रहा हूँ, क्यों ना ये शब्द को सही से लिखने में तू मेरा मदद ना करे। And my mind's not very good at spelling, but it's happy to be helping. और मेरे दिमाग जो है स्पेलिंग लिखने में तो ठीक नहीं है, लेकिन वो खुश रहता मेरे मदद करके। And if it's helping, it's not sitting there critiquing. और यदि वो मेरी सहायता कर रहा है, तो मुझे रुकावट नहीं डाल रहा है। So journaling gets my mind on my side as a facilitator of spirit encounter and not a critiquer. और तब मेरा दिमाग जो है, जब मैं परमेश्वर से सुन के लिखना शुरू करता हूँ, रुकावट के कारण नहीं बनता, मेरे लिए सहायक बन जाता है। Also, journaling helps me recall the message from God after a period of time has gone by. और जब आप कुछ समय बिता देते हैं, आपको याद रहेगा कि परमेश्वर से आपने क्या सुन के लिखा था। And it helps me persevere during periods of waiting. और उससे मैं इंतजार करना सीख सकता हूँ। Because in our journal, God will say, I'm going to do this today. और हमारे लिखने के समय परमेश्वर हमें कहेगा कि ये काम मैं आज करने जा रहा हूँ। So what is God's definition of a day? और परमेश्वर का दिन का परिभाषा क्या है? It's 1,000 years. वो तो 1000 साल है। So he's really saying, I'm going to do this in the next 1,000 years. और परमेश्वर कहता है कि अगले 1000 साल में ये मैं कर दूंगा। And I'd kind of forgotten that, and I'd say to my wife, Patty, he's going to do it today. और मैं उस बात को भूल जाता हूँ और अपनी बेटी से कहता हूँ कि परमेश्वर ने कहा आज ही करेगा। And he never did it today. और आज वो करता नहीं है। And I would get so frustrated, I'd throw my journal on the ground and I'd stomp on it. और मैं निराश हो जाता हूँ, अपने लेख को नीचे पटक देता हूँ, उस पर मैं अपना पाँव रख देता हूँ। And finally I realized God's definition of a day is different than और mine. अंत में मुझे मालूम चला कि परमेश्वर का एक दिन कहने का परिभाषा मेरे से अलग है। So how about if he says, I'm going to do this soon? अगर वो ऐसा कहता तो कैसा अच्छा रहेगा कि मैं जल्दी कर दूंगा। A guy who lives in eternity, what is soon? वो परमेश्वर जो अनंत काल के लिए है, उसके लिए जल्दी का मतलब क्या है? How about the word quickly? तुरंत अगर वो कहता तो उसका अर्थ क्या निकलेगा? I'm going to do this quickly. मैं तुरंत कर दूंगा। The last time he used the word quickly was, behold, I come quickly. और आखिरी बार जब वो तुरंत शब्द का इस्तेमाल किया था, उसने कहा था, देखो मैं तुरंत आने वाला हूँ। Quickly was 2,000 years ago. तुरंत जब वो कहा था, वो 2000 साल पहले कहा था। So don't assume any of this means next week or next month. ऐसा ना सोच ले कि अगले हफ्ते या अगले महीने। It might not even happen in your lifetime. हो सकता है कि आपके जीवन के काल में नहीं होगा। And that bothered me. उस बात से मैं काफी परेशान रहता था। And I said, God, if I die and what you've said to me hasn't happened, I'm going to look like a fool. परमेश्वर जो तू मुझे कहा है, अगर मेरे जीवन काल में नहीं हुआ तो मैं तो मूर्ख बन गया।
And God said, you won't be a fool. अब परमेश्वर कहा तुम मूर्ख कभी नहीं बनेगा। He said, if you die and my words to you have not yet come to pass, यदि तू मर गया और मेरा वचन तेरे जीवन में पूरा नहीं हुआ, he said, I'll put you in Hebrews chapter 11 as a hero in faith. मैं तेरे नाम को इब्रानी उसका 11 अध्याय में विश्वास की सुरबीरों में से मैं डाल दूंगा। And I said, hero of faith, that's a much better picture. अब मैं कहता हूँ विश्वास का हीरो, ये तो बहुत बेहतरीन है। Because Abraham died in faith, believing that what God had said would happen. क्योंकि अब्राहम विश्वास करते हुए मरा कि परमेश्वर जो प्रतिज्ञा किया वो पूरा करेगा। And it didn't happen till 1,500 years after he died. उसके मरने के 1500 साल तक भी नहीं हुआ। And God is saying, I just want you to be in faith. और परमेश्वर कहता है कि तू विश्वास में बना रहे। Even to the day you die, just be in faith. जिस दिन तू मर जाएगा उस दिन भी विश्वास में बना रहना। All right, so what's the difference between journaling and New Age automatic writing? और परमेश्वर से सुन के लिखना और आधुनिक लेख के बारे में क्या फर्क है? One lady who had been a New Ager, she got saved and she now journaled. और आधुनिक युग की एक बहन है जो उद्धार पाई और अभी वो अपना लिखना शुरू करती है परमेश्वर से सुनकर। And she showed me the difference. और वो उस अलगपन को मुझे दिखाए। She said in automatic writing, she would let her hand hang limp and a spirit would control the end of her hand. और वो ये कहती है कि उसके हाथ जो है कलम को पकड़ा हुआ होता है और आत्मा उसको अपनी आप लिखने में मदद करता है। And in journaling, what she would do is fix her eyes on Jesus, quiet herself down and receive impressions. लिखते समय हमें क्या करना है? अपनी आंखें यीशु पर लगाना है, स्वाभाविक विचार यीशु से लेना है और उस चीज को लिखते रहना है। And then she would choose to write those impressions out. और तब वो चुन लेती थी कि उसको वो विचारों को लिख लेना है। So her whole being is involved in journaling. और जब वो लिख रही है परमेश्वर से सुनकर, उसका पूरे शरीर उसमें व्यस्त है। And just the end of her hand in automatic writing. और उसके हाथ का जो अंत है, जो उसका उंगली है, वो केवल शांत है और पवित्र आत्मा उसे लिख रहा है। All right, how about some practical suggestions for journaling? और लिखने के लिए अगर कोई व्यवहारिक सुझाव दिया जाए तो कैसा रहेगा? Journal when you're alert physically and spiritually. जब आप आत्मिक रूप में और शारीरिक रूप में स्वस्थ हैं, तब आप परमेश्वर से सुन के लिखना शुरू करें। It can be morning, afternoon, evening, whatever works for you. और हो सकता है सुबह, दोपहर, शाम, जब भी आपको अच्छा लगता है। And get yourself a spiral bound notebook that you can do your journaling in. और आप जो है एक स्पाइरल बाइंडिंग का एक नोटबुक ले ले जहां आप लिख सकते हैं। Or you can do your journaling on computer if you want to. अगर आप चाहते हैं कंप्यूटर से भी आप परमेश्वर से सुन के लिख सकते हैं। I have a directory on my computer called journaling. और मेरे कंप्यूटर में एक फाइल मैंने ऐसे लिख रखा है जो मैं परमेश्वर से सुन के लिखता हूँ। And I just start a new journal entry for every new day. और हर एक नए दिन में वहां जाके मैं लिख लेता हूँ। And I'll put the date on for the journal entry. और जब मैं परमेश्वर सुन के लिखता हूँ, उसी दिन का डेट डाल देता हूँ। And I'll usually also put in the title the key theme of what we've talked about. और जिस विषय में परमेश्वर मेरा बात हुआ है, उसका मुख्य विषय मैं लिख के रखता हूँ। And if I'm going to journal about one area for several days or weeks, I'll start a subcategory for that area. और अगर किसी विषय के लिए कई दिनों तक मैं परमेश्वर से बातचीत कर रहा हूँ, तो उसके छोटा विषय को मैं लिख के रखता हूँ। Because a lot of times I'll work on one topic for several months. क्योंकि एक विषय को लेके कई बार मैं कई महीनों तक काम करता हूँ। Also, we encourage you to keep your journal secluded. Keep it hidden. और हम आपको ये सुझाव देंगे कि आपका लेख जो है आप छुपा के रखें। Because we consider it private material. क्योंकि हम इसे जो है आपकी व्यक्तिगत मटेरियल के रूप में सोचते हैं। And so if I let my spouse read one page of journaling, अगर मैं अपनी जीवन साथी को एक पन्ने अगर पढ़ने दूं, she's only allowed to read that one page. जो उसके लिए है केवल वही वो पढ़ सकती है। She's not allowed to read any additional pages. और बाकी पन्ने को पढ़ने को उनको अनुमति नहीं है। And we never force people to share their journaling. और हम लोगों को कभी जबरदस्ती नहीं करते कि सबके साथ अपने लेख को बांटें। We invite them to, but we never force them to. हम लोगों को न्योता देते हैं, उनको उत्साहित करते हैं, लेकिन हम कभी जबरदस्ती नहीं करते। Because journals are private. क्योंकि जो लेख है वो व्यक्तिगत है। And some of the stuff you might not be ready to share with everybody just yet. और क्योंकि कुछ लेख आपके पास ऐसे हो सकता है जो दूसरों के साथ किसी और के साथ आप बांटना पसंद नहीं करेंगे। And so we honor that privacy. और उस व्यक्तिगत बातों को हम आदर करते हैं।
And if it's a really sensitive issue with a person's name in, you might want to put X, Y, or Z there. यदि ये बहुत ही लोचीला बात है, हम चाहेंगे कि उनका नाम ना लिखे, आप संकेत का इस्तेमाल करें जैसे कि X, Y या Z. And maybe if it's really sensitive, you might want to tear the sheet of journaling out afterwards and throw it away. और अगर ये बहुत ही लोचीला है तो कुछ दिनों के बाद मैं आपसे उत्साहित करूंगा कि आप उस पन्ने को फाड़ के फेंक दें. And grammar and spelling are not critical when it comes to journaling. और जब परमेश्वर से सुन के आप लिखते हैं, आपके व्याकरण और आप सही रीति से लिख पा रहे या नहीं, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता. You just go with the flow. जैसे आत्मा अगुवाई करता है उस बहाव में जाइए. And afterwards, you can come back and fix the spelling and grammar afterwards. और उसके बाद आके आप अपनी ग्रामर को, अपने व्याकरण को और लेख के सुधार सकते हैं. And if there's scripture verses I want to put in, I do that afterwards. यदि वहाँ किसी पद को मुझे लिखना है तो मैं बाद में लिखता हूँ. But while I'm journaling, I stay in the right side of my brain and I write for 5 or 10 or 15 minutes. और जब मैं लिखता हूँ, मैं अपने दिमाग के दाहिने भाग को व्यवहार करता हूँ और मैं 5, 10 या 15 मिनट तक लिखता जाता हूँ. And then I'll go back to the left side of my brain and I'll critique it and fix the grammar and put the verses in. और तब मैं अपनी बाएं तरफ के दिमाग में जाऊंगा और तब मैं उसका स्पेलिंग सही से लिखूंगा, उसका व्याकरण सही से लिखूंगा, अगर बाइबल पद लिखना तो लिखूंगा, जो गलती है उसे सुधारूंगा. But I don't switch back and forth every minute. I pick a hemisphere and stay there for 5 or 10 minutes. और मैं बार बार अपने दिमाग को इधर से उधर नहीं बदलता. मैं कोशिश करता हूँ कि मैं दाहिने तरफ के दिमाग में रह के उस दर्शन की बात को लिखूं. We want you to date your entries. और हम चाहते हैं कि आप जो लेख लिखते हैं उसमें दिनांक डाल दें. And we want you to include things that are really important to you. और हम चाहते हैं कि जो आपके लिए जरूरी है वो सारे बातें आप उसमें जोड़ सकते हैं. Mostly your dialogue with God. और खासकर वो बातचीत जो आप और परमेश्वर के बीच में होती है. And God is going to cause our journals to focus on faith, hope, and love. और परमेश्वर हमेशा चाहेगा कि हमारे लेख जो है विश्वास, आशा और प्रेम पर आधारित हो. 1 Corinthians 13:13 says, "Now abide these three." और पहला कुरिन्थियों 13:13 में लिखा है, इन तीनों अंतिम दिन तक रहेंगे. And the three are faith, hope, and love. और ये जो तीन है, ये विश्वास, आशा और प्रेम है. So as people share their journaling, you're going to find that it builds faith, builds hope, and builds love in their hearts and other people's hearts. जब लोग अपने लेख को दूसरों के साथ बांटेंगे, आप देखेंगे लोगों के जीवन में आशा, विश्वास और प्रेम उत्पन्न होता है. And we'd like you to have a good knowledge of the Bible so that as you journal, God can draw upon that knowledge. हम चाहते हैं कि बाइबल के अच्छे ज्ञान आपके पास हो, ताकि जब परमेश्वर आपसे बात करे, बाइबल का वो तमाम पद आपको स्मरण आए. And when you begin to journal, just write down the question you want to ask the Lord. और जब आप लिखना शुरू करते हैं, वो सारे सवाल को लिखे जो आप परमेश्वर को पूछना चाहते हैं. For me, it's, "Good morning, Lord. What do you want to say to me?" और मेरे लिए मैं ये कहता हूँ, सुप्रभात परमेश्वर, आप मुझे क्या कहना चाहते हैं. But don't stare at an empty sheet of paper. और कभी भी एक खाली पन्ने को जहाँ कुछ भी नहीं लिखा हुआ उसको देखते ना रहें. Because an empty sheet of paper says nothing. और क्योंकि जो खाली पन्ने जहाँ कुछ भी नहीं लिखा है वो कुछ भी नहीं कहता. But a question says answer back. और जो सवाल है वो कहता है कि मुझे जवाब दो. So write down something. कुछ लिख के रखे वहाँ. And as you're learning the art of journaling, we recommend you do it every day. और जब आप परमेश्वर से सुन के लिखना शुरू कर रहे हैं, हम आपको उत्साहित करते हैं कि जीवन के प्रतिदिन आप इस काम को करें. Until it becomes a part of your life. जब तक ये आपके जीवन का एक भाग नहीं बन जाता. That's called legalism in law. और वो जो है नियम और कानून कहलाता है. To say I have to do something every day. मुझे कुछ काम प्रतिदिन करना है. And I put myself under law on 2 occasions. और मैं 2 बार मैं अपने जीवन में अपने आप को इस नियम के अधीन में रखता हूँ. One is when I'm trying to master a new skill. और पहली बात तो ये है जब किसी नई चीज को मैं अच्छे से सीखने की कोशिश कर रहा हूँ. I say, "Mark, you will do this every day until it's a natural part of who you are." और मैं कहता हूँ, मार्क, आपको प्रतिदिन ये काम करना है जब तक आप इसे अच्छे से सीख ना जाओ. And once it becomes natural, I go back to grace. और जब आपके लिए स्वाभाविक हो जाता है तब मेरे जीवन में वो अनुग्रह बन जाता है. And with grace, I don't have to do it every day. और अनुग्रह के साथ मुझे रोज करने की जरूरत ही नहीं है. I journal when I feel led to journal. और जब मुझे लिखने के जैसा लगता है तब मैं लिखता हूँ. And I encourage you to do the same thing. और मैं आपको उत्साहित करता हूँ कि आप भी वैसा करें. Now, I skip a line in my journal as I move from God speaking to me speaking.
परमेश्वर के बोलने से मेरे बोलने के बीच में मैं एक पंक्ति जोड़ देता हूँ। And I also go back and reread the last journal entry just to make sure that I obeyed it. और मैं पिछले लेख को जाके पढ़ता हूँ और मैं देखता हूँ कि जो परमेश्वर ने कहा है उस बात को मैंने माना या नहीं माना है। One day I said to God, God, what do you want to say to me today? और एक दिन मैंने परमेश्वर से कहा, प्रभु आप मुझे क्या बात करना चाहते हैं? He said, I'd like you to do what I told you to do yesterday. और उन्होंने मुझे कहा कि कल जो मैंने तुझे कहा था करने के लिए मैं चाहता हूँ आज भी तो ऐसा ही कर। So I went back and I reread yesterday and said, yes, Lord. और पिछले दिन का जो मैंने लिखा था उसे मैं दोबारा पढ़ा और मैंने कहा हाँ प्रभु। So I review my journal when the notebook is full and I put a summary in the front of the next journal. और जब मेरे नोटबुक पूरा हो जाता है मैं उसे दोबारा पढ़ लेता हूँ और उसका जो निष्कर्ष है, जो निचोड़ है, मैं लिख के रखता हूँ। Because in a 100-page journal, you and God are going to talk about the same 4, 5, 6 things over and over and over again. क्योंकि 100 पन्ने के लेख में 5, 6 या 7 ऐसे बातें होगा जिसके बारे में आप और परमेश्वर बार बार बात करेंगे। In my first journaling, God told me at least 50 times, Mark, love your wife. और मेरे पहले लेख में परमेश्वर ने मुझे बार कहा, कम से कम 50 बार कहा कि मार्क तुझे तेरे पत्नी को प्रेम करना है। He told me at least 50 times, Mark, don't be so judgmental. और 50 बार परमेश्वर ने मुझे ये कहा, ज्यादा न्याय करने वाला मत बन। And he told me at least 100 times, Mark, will you please trust me? और कम से कम 100 बार परमेश्वर ने मुझे कहा, मार्क क्या तू मुझ पर भरोसा करेगा? Because I struggled with doubt and unbelief that all this stuff was real. क्योंकि जो वास्तविक चीजें हैं, भरोसा नहीं करना और विश्वास करना, इन चीजों को लेकर मैं संघर्ष करता था। And he begged me to trust him. और वो मुझे विनती किया कि मैं परमेश्वर पर भरोसा करूं। And I said, how sick is this? और मैंने कहा कि कितने बुरी बात है ये। He's my creator, my sustainer. He's begging me to trust him. और वो मेरे सृजनहार है, मेरे तारणहार है, मुझे विनती कर रहा है कि मैं इस काम को करूं। And it broke my heart that I didn't trust him. जब भी मैं उस पर भरोसा नहीं किया, मेरा दिल टूट जाता था। Now, if I can learn to love my wife and trust the Lord and not be judgmental, यदि मैं परमेश्वर पर भरोसा कर सकता हूँ, मैं अपनी पत्नी से प्रेम कर सकता हूँ, मैं न्याय ना करूँ, then in my next journal we can talk about something else. और मेरे अगले लेख में हम किसी और चीज के बारे में बात कर सकते हैं। And if I can't learn those 3 things, guess what we're going to talk about in the next journal? अगर इन तीनों चीजों को मैंने सीखा नहीं, आप सोचिए कि आने वाले लेख में परमेश्वर मुझसे क्या बात करेगा। We're going to talk about the same 3 things. परमेश्वर के साथ हम उसी 3 विषय के बारे में बात करेंगे। फिर हम God is trying to get it from my head to my heart. परमेश्वर मेरे दिमाग से दिल में लाना चाहता है। And I'd like to master new skills. और मैं जो है नई चीजों को पूरी तरह सीख लूंगा। I'd like to learn lessons so I can move on in my life. और मैं लेसन को सीख लूंगा ताकि मैं अपने जीवन में आगे बढ़ सकूं। The Israelites couldn't learn to trust God. इस्राएली लोग परमेश्वर पर भरोसा करना सीख नहीं पाए। God said he tested them 10 times in the wilderness and they wouldn't trust him. और परमेश्वर जो है उनको 10 बार जंगल में परखा, लेकिन वो परमेश्वर पर भरोसा नहीं कर पाए। And so they never got to the promised land. वो कभी भी प्रतिज्ञा के देश में प्रवेश नहीं कर पाए। Now I'd like to get to the promised land. और मैं उस प्रतिज्ञा के देश में प्रवेश करना चाहूंगा। And you want to get to the promised आप land. भी प्रतिज्ञा के देश में प्रवेश करना चाहेंगे। We would like promised land marriages और हम चाहेंगे कि हम प्रतिज्ञा के देश में प्रवेश करें, where our husband and wife are completely fulfilled by each other. और जहां पत्नी और पति का इच्छा पूरी तरह पूरा हो। We would like promised land finances और हम चाहते हैं कि प्रतिज्ञा के देश का धन हमें मिले, where we can lend and not borrow. और जहां हम लोगों को दे सके लेकिन उधार ना लें। We would like promised land health, हम चाहते हैं कि प्रतिज्ञा के वह देश का स्वास्थ्य हमें मिले, where we live in vibrant health into old age. और जहां बुजुर्गी के समय में भी हम अच्छे स्वास्थ्य में रहें। And if we keep circling the same mountain and not learning lessons, then we're not going to get to the promised land. यदि हम उन बातों को नहीं सीखेंगे, बार बार दोहराएंगे, तो हम कभी भी प्रतिज्ञा किया हुआ देश में प्रवेश नहीं करेंगे। So one of my strategy to master lessons is to put summaries in the front of the next journal. और किसी पाठ्यक्रम को पूरी तरह सीखने के लिए मैं क्या करता था, पिछले बार मैंने जो सीखा है उसको मेरे अगले पाठ्यक्रम के ऊपर मैं लिख देता था। And I say, Mark, read this and get it so we can move on to something else. और मैं ये कहता था कि मार्क इसको पढ़ के सीख ले ताकि कुछ और हम सीख सके। So I found that every time I've asked the Lord for a date in my journal, the dates have always been wrong. और जब भी मैं परमेश्वर को कोई भी दिनांक मांगता, मेरा दिनांक हमेशा गलत होता। And I'm going to encourage you to skip dates in your journal. और मैं आपको उत्साहित करना चाहूंगा
क्या आप अपने लेख में दिनांक ना मांगे, Because I don't think God really wants to give us dates. क्योंकि परमेश्वर कभी हमें दिनांक देना नहीं चाहेगा। He says, Mark, just trust me. और वो कहता है, मार्क तू मुझ पर भरोसा कर। And I said, God, when is this going to happen? और मैं परमेश्वर से पूछता, परमेश्वर ये कब होगा? He said, soon. और वो कहता, जल्दी। And I said, well, you and I both know soon means nothing to you because you live in eternity. और मैं परमेश्वर से कहता कि प्रभु, मैं जानता और तू जानता, तेरे लिए जल्दी का मतलब कुछ मायने नहीं रखता, क्योंकि तू अनंत काल तक जीवित रहता है। So when's it going to happen? और ये कब होने वाला है? He said, just trust me. और वो कहता, मुझ पर भरोसा कर। I say, when's it going to happen? और मैं कहता, परमेश्वर कब होगा? He said, September 1st. उसने कहा 1 सितंबर को। I said, thank you. और वो कहता, सितंबर 1 तारीख। मैं कहता, धन्यवाद। Nothing's ever happened on September 1st that my journal said would happen on September और 1st. जो सितंबर 1 तारीख में जो मेरे लेख कहता कि होगा, सितंबर 1 तारीख में कुछ भी नहीं होता। But I was happy till September 1st and I was mad again. और सितंबर 1 तारीख तक मैं बहुत खुश रहता, उसके बाद गुस्से में मैं पागल हो जाता। So I've learned to skip dates. और इसीलिए मैं दिनों को छोड़ देना पसंद किया। I found people have shipwrecked their faith over dates. और मैंने देखा है कि दिनांक को लेकर, तारीख को लेकर लोग विश्वास से पीछे हट गए हैं। One man who I know felt that God told him his house would sell by August 29th. और एक व्यक्ति को मैं जानता हूं जिसने सोचा कि परमेश्वर से कह रहा है अगस्त 29 तारीख को उसका घर बिक जाएगा। And that would be a sign that he should move to Florida. और उसका ये चिन्ह होगा कि उसको फ्लोरिडा में जाना है। His house did not sell by August 29th. अगस्त 29 तारीख तक उसका घर नहीं बिका। And he moved to Florida anyway. और किसी ना किसी रीति से उसको फ्लोरिडा जाना पड़ा। But his faith was shattered. और उसके विश्वास जो है वो हिल गए। And so he did not attend a spirit-filled church. और वो एक आत्मा से भरा हुआ कलीसिया में नहीं गया। And 30 years later, he still does not attend a spirit-filled church. और 30 साल हो गया अभी भी एक आत्मा में भरा हुआ कलीसिया में वो नहीं जाते। He suffered shipwreck of faith. और वो विश्वास को टूटते हुए परिस्थिति का सामना किया। Let's look at a biblical example of a date. और आइए दिनांक को लेके, तारीख को लेके बाइबल क्या कहता उसको हम देखते हैं। Jonah gets a prophecy for Nineveh. और योना जो है निनवी शहर के लिए एक भविष्यवाणी पाता है। He says in 40 days God is going to destroy you. और उसको एक दर्शन मिलता है। परमेश्वर कहता है कि 40 दिन में ये शहर को मैं नाश कर दूंगा। Now that's a date. वो एक दिनांक है। Of course, in 40 days, God didn't destroy him. और 40 दिन में परमेश्वर नाश नहीं किया। So does that mean Jonah is a false prophet? और क्या इसका मतलब ये है कि योना जो है वो गलत भविष्यवक्ता है? Was that a false prophecy? क्या वो एक गलत भविष्यवाणी थी? Not really. नहीं, वैसा नहीं था। Because the people of Nineveh repented, so God changed his mind. क्योंकि निनवे के लोग पश्चाताप किए, इसीलिए परमेश्वर अपना मन बदल दिया। And that's why dates don't work very well. और इसीलिए दिन जो है, दिनांक जो है, तारीख जो है, वो सही रीति से कार्यकारी नहीं होता। Because they're based on people's responses back to God. क्योंकि लोगों का जो वापस प्रतिक्रिया परमेश्वर के प्रति है, उस पर यह दिनांक आधारित होता है। And if people respond one way, God responds one way. लोग एक तरफ समझते हैं, परमेश्वर दूसरे तरफ समझता है। If they respond a different way, God responds a different way. और क्योंकि लोग एक तरफ समझते हैं और परमेश्वर दूसरी तरफ समझता है, Which means everything's in flux. और जिसका मतलब यह है कि सब कुछ सामूहिक रूप में। So I'm going to ask you, skip dates. और मैं आपको उत्साहित करना चाहता हूं कि दिनांक को लेके ज्यादा परेशान ना हो। I don't want you to suffer shipwreck of faith. अब मैं नहीं चाहता कि आपके विश्वास टूटे। Also, I would ask you to journal in the area that God has given you authority and responsibility. और जहां परमेश्वर ने आपको जिम्मेदारी और अधिकार दी है, उसी विषय को लेके परमेश्वर से सुने और लिखें। Greater accuracy is going to be found there. और आपके काम में आप बेहतरीनता को पाएंगे। So if you're a parent, journal for your children, journal for your spouse. यदि आप एक पिता है तो अपनी पत्नी के लिए और अपने संतान के लिए परमेश्वर से सुने और लिखें। If you're a businessman, journal for your business. यदि आप एक व्यवसायी है तो अपनी व्यवसाय लेके परमेश्वर से सुने और लिखें। If you're a musician, journal out your music. अगर आप एक संगीतकार हैं तो अपने संगीत को लेके परमेश्वर से सुने और लिखें। If you're an artist, journal out your artwork. यदि आप एक आर्टिस्ट हैं तो परमेश्वर से सुने और लिखें। I'm a teacher in the body of Christ, so I journal out 60 books. और मैं मसीह के देह में एक शिक्षक हूँ तो इसीलिए मैं 60 पुस्तकें लिख डाला है।
Now let's come to an area of danger and warning. और आइए एक चेतावनी और भयंकरता के बारे में बात करते हैं। 1 Corinthians 14 verse 3. पहला कुरिन्थियों उसका 14 का 3। 1 Corinthians 14:3 tells us prophecy comes for three different reasons. पहला कुरिन्थियों 14 का 3 पद में लिखा जाता है भविष्यवाणी जो है 3 चीजों के लिए आते हैं। And I think when you and I journal, it's like a personal prophecy. God is speaking prophetically to us. और मैं विश्वास करता हूं आप और मैं जब परमेश्वर से सुन के लिखते हैं वो व्यक्तिगत भविष्यवाणी है जो परमेश्वर आपके जीवन में दे रहा है। So he says prophecy comes for edification, exhortation, and consolation or peace. परंतु जो भविष्यवाणी करता है वो मनुष्य से उन्नति और उपदेश और शांति की बातें कहता है। How about if you restrict your journaling to those three categories? कितना अच्छा होगा यदि आपका लेख इन 3 चीजों पर आधारित हो तो। You will find your journaling will edify, it will build you up. और जब आप उन्नति की बात करेंगे आप बनाए जाएंगे। You find it'll exhort you. God will say, love this person. और जब उपदेश की बात है परमेश्वर उपदेश देगा आपको कि इस व्यक्ति से तुझे प्रेम करना है। And you'll find it'll console you and give you peace. और किसी के साथ मेल कराएगा आपको शांति मिलेगी। God says, Mark, it's okay. Your sin's forgiven. Let's press on. और परमेश्वर कहेगा मार्क तेरा पाप क्षमा हो गया, आइए हम आगे बढ़ते हैं। In those three areas, your journaling is a priceless gift. और इन तीनों पहलू में आपका जो लेख है वो असीम कीमत का है। Now, what's outside those three areas that you should stay away from? और इन तीनों चीजों को छोड़कर ऐसा क्या है जिनको आपको त्याग देना है? Predictive guidance is outside those three areas. पहले से सोचा हुआ विचार जो है ये इनसे बाहर है। I'm going to recommend that you stay away from the area of predictive guidance. और पहले जो आप सोचे हुए विचार मैं आपसे निवेदन करूंगा कि आप पहले के विचार में बने ना रहें। Will this marriage get healed? Should I take this job? Should I invest in this stock? और क्या हम ये शादीशुदा का जीवन कैसा होगा? क्या मुझे पैसे निवेश करना है या नहीं? मुझे ये नौकरी मिलेगा या नहीं मिलेगा? Those are all predictive guidance questions. और ये जो है पहले से निर्धारित दिमाग में सोचा हुआ विचार है। And that's outside the three primary categories of prophecy. और भविष्यवाणी की जो 3 बुनियादी बातें हैं उसके बाहर है वो। And maybe a mature prophet in the office of prophet can do predictive guidance and maybe it'll work for them. यदि कोई एक भविष्यवक्ता है, भविष्यवाणी के वरदान है, तो शायद वो व्यक्ति इस काम को कर सकता है। But if we're not mature prophets in that office, it probably is not going to work very well. यदि हम एक परिपक्व भविष्यवक्ता नहीं है, तो ये कभी कार्यकारी नहीं होगा, इसीलिए हमें कभी वैसा नहीं करना है। And so I've chosen not to use my journaling for predictive guidance questions. और इसीलिए मैंने चुना है कि परमेश्वर जब मैं सुन के लिखता हूँ, मैं कभी भी किसी बात को सोच के उसके ऊपर कोई भी टिप्पणी करने के बारे में मैं नहीं सोचता। So then how would I make those kinds of decisions? और सवाल यह आता है कि मैं किस प्रकार इस प्रकार के निर्णय लूं? Well, I would use a multiplicity of ways that God can speak to us. और मैं यहाँ कई प्रकार के तरीका इस्तेमाल करूंगा जहाँ परमेश्वर मुझे बात करेगा। I have a list of at least 6 different ways that God can speak to us. और मैं 6 ऐसे तरीका बता सकता हूँ जैसे परमेश्वर हमसे बात करे। And for predictive guidance questions, I'm going to use that whole list of all 6 ways. और जो निर्धारित सवाल होते हैं उसके लिए ये 6 तरीकों का मैं व्यवहार करूंगा। One way that God can speak is through illumined scripture. और एक बात ये हो सकता है कि परमेश्वर एक वचन को लेके सीधा बात करे। That's verses that just leap off the page and hit you between the eyes. और वो इस प्रकार होगा कि एक पद अचानक आपके आंखों के सामने आएगा और आपके दिल को छू जाएगा। Another way that God can speak to us is through illumined thoughts in our mind, anointed reasoning. और दूसरा ये है कि एक अभिषिक्त विचार आपके दिमाग में आएगा और उस विचार के द्वारा परमेश्वर आपसे बात करेगा। Another way that God can speak to us is through discernment in our heart. और एक तरीका है जिसके द्वारा परमेश्वर हमसे बात कर सकता है जब हम इस बातों को परखेंगे। That would be peace versus unrest or uneasiness. और शांति बनाम अशांति। Another way that God can speak is through the counsel of other people. और एक तरीका है जिसके द्वारा प्रभु हमसे बात कर सकता है दूसरों का परामर्श लेते हुए।
And I mean counsel that comes from their hearts, not from their heads. ऐसा परामर्श जो उनके दिल से आता हो, ना कि दिमाग से, Because I don't really want anything that comes from anyone's head. क्योंकि मैं कभी नहीं चाहूंगा कि कोई भी चीज किसी के दिमाग से आए. Another way that God can speak is through helping me understand what life is saying back. और एक तरीका जिसके द्वारा प्रभु मुझे समझा सकता वो ये है कि मेरा जीवन इन विषयों के बारे में क्या कहता है. The Bible says I can test things by their fruits. और बाइबल कहता है कि मैं फलों के द्वारा पेड़ों को पहचान सकता हूँ. So what is the fruit of life saying back to me? जीवन का फल इस विषय में क्या कह रहा है? If I'm thinking of moving from my city, what's life saying? यदि मुझे ये शहर छोड़ के जाना है, इस विषय में जीवन क्या कह रहा है? Are there no more jobs in my city? क्या मेरे शहर में कोई काम नहीं है मेरे लिए? Are there jobs in the city I'm thinking of moving to? क्या जिस शहर में मैं जाना चाहता हूँ वहाँ मेरे लिए काम है? These are the kinds of things I'd be looking for. इस प्रकार की चीजों को मैं देखूंगा. What is life speaking back? जीवन इस विषय में क्या कह रहा है? And the sixth way that God can speak और छठा तरीका जिसके द्वारा परमेश्वर बात कर सकता है, is through dreams and visions and journaling. और स्वप्न, दर्शन और आत्मिक लेख के द्वारा. So if I have a major decision, I want all six to line up and say go. यदि मैं एक कठिन निर्णय लेना चाहूंगा तो मैं चाहूंगा कि ये जो 6 चीजें हैं इसी के अनुसार मैं मूल्यांकन करूंगा. And if it's a predictive guidance thing, I'd like all six to line up and say go. और अगर ये निर्धारित कोई निर्णय है तो ये 6 के अनुसार मैं देखूंगा कि मुझे क्या करना है. So I don't use my journaling alone for major or predictive guidance decisions. अगर कोई एक अहम निर्णय में ले रहा हूं मेरे जीवन में या किसी एक निर्धारित निर्णय ले रहा हूं तो केवल मेरे लेख का मैं कभी इस्तेमाल नहीं करता. All right, now one final principle, और एक आखिरी सिद्धांत, and that's that all prophecy and everything God says is conditional. और परमेश्वर जो कुछ भी भविष्यवाणी करता है या जो कुछ भी परमेश्वर कहता है उसमें एक शर्त लागू होता है. And it's based on man's response back to God. और वो जो शर्तें हैं पर इंसान की प्रतिक्रिया परमेश्वर के प्रति क्या है उस पर आधारित है. In Ezekiel 33 verses 13 and following, यहेजकेल 33 अध्याय 13 से आगे, God says, if I say concerning the nation, I will pluck it up because of its wickedness, और परमेश्वर कहता है यदि मैं कहूं कि किसी भी राष्ट्र को मैं विनाश कर दूंगा and that nation repents, I'll repent of what I said. और यदि वो पश्चाताप करता है, परमेश्वर कहता है कि मैं अपना मन बदल दूंगा And I'll bless the nation. और मैं उस राष्ट्र को चंगाई दूंगा. If I say I'm going to bless the nation because of its righteousness, यदि मैं यूं कहूं कि उनके धार्मिकता के कारण उस देश को मैं आशीष दूंगा, and that nation does wickedness, अगर उस राष्ट्र बुरा काम करता है, I'll repent of what I said जो बात मैं कहता हूं उससे मैं फिर जाऊंगा and I'll curse the nation. और उस राष्ट्र को मैं श्राप दूंगा. So God is saying that everything we have written down in our journals परमेश्वर यूं कहता है कि जो कोई हम अपने लेख में लिख रखे हैं is flexible based on our response back to God. और ये वैकल्पिक है इस आधार पर कि हमारे प्रतिक्रिया परमेश्वर के प्रति क्या है. So if God says, I have healed your body, यदि परमेश्वर कहता है मैंने तेरे शरीर को चंगाई दी है, that's a great journal entry. ये एक बहुत ही अच्छा लेख है. And I would say, hooray, thank you, Jesus. और मैं ये कहूँगा यीशु तेरा धन्यवाद हो. And I would stand up and try to make my body function in the area that it didn't function in before. और मैं खड़े होकर उस शरीर का अंग को कार्यकारी करना शुरू करूंगा जो पहले से बीमार था. But in addition to that, I know that everything's conditional. और उसके अलावा मैं जानता हूं कि सब कुछ में शर्तें लागू हैं. Because we just read the verse. Everything God says he does is based on my response. और क्योंकि हम उस पद को पढ़े हैं कि जो कुछ भी परमेश्वर करता है हमारे प्रतिक्रिया के अनुसार करता है. So I'd say, God, are there any conditions you would like me to meet so that my body could be healed? और मैं प्रभु से ये कहूंगा, परमेश्वर क्या तू कोई शर्त मेरे जीवन में लागू करना चाहेगा जिसके पालन करने के अनुसार मेरे शरीर में चंगाई आए. And in my journal, he says, yes, Mark, I want you to forgive those people who hurt you so badly. और मेरे लेख में परमेश्वर मुझे कहेगा कि मार्क तू उन लोगों को क्षमा कर दे जो तुझे दुख पहुंचाए हैं. Because if I don't forgive, then it puts toxins in my system and it ruins my health. और अगर मैं क्षमा नहीं करता तो वो मेरे जीवन में बोझ बन जाता है और मेरे शरीर के लिए विनाश का कारण होता है. And so I say, fine, I can forgive him. और तब मैं कहता हूँ हाँ मैं उन्हें क्षमा कर सकता हूँ. And I might use inner healing prayer so the forgiveness is very deep. और
हो सकता है कि मैं अंदरूनी चंगाई की प्रार्थना करूंगा ताकि वो सब कुछ ठीक हो जाए। And I do believe, here's another principle I believe. और मैं विश्वास करता हूं कि और एक सिद्धांत है, And it took me years to see this. और कई वर्ष लगा उसे मुझे देखने के लिए। I believe that I don't get everything directly from God myself. और मुझे सब कुछ सीधे तौर से परमेश्वर से नहीं मिलता। God says, in the multitude of counselors or safety, it's not just standing alone. और परमेश्वर कहता तुझे अकेला खड़ा नहीं रहना है, तुझे सलाहकारों के बीच में जाना है। So he doesn't give me everything myself. He gives part of it through my counselors. और वो सब कुछ सीधे तौर से मुझे नहीं देता, कुछ बातें परमेश्वर मेरे सलाहकारों के द्वारा देता है। And I journal and ask the Lord why he didn't give everything to me myself. और मैं लिखता हूँ और प्रभु से पूछता हूँ, परमेश्वर कि तू क्यों मुझे सब कुछ सीधे तौर से नहीं देता? He said, Mark, he said, if I told you everything you needed yourself, मार्क, अगर तेरे जीवन में जो कुछ भी जरूरत है, अगर सब कुछ मैं तुझे कहता, and you didn't need the other people in the body of Christ to give you stuff, मसीह के देह में दूसरे लोग जो है, अगर उनके साथ तेरी जरूरत नहीं होता, he said you would separate and splinter from other people in the body of Christ. मसीह के देह में जो लोग हैं, उनसे तो अलग हो जाता। So he said, I'm not going to tell you all of it. I'm going to tell you a part of it. और परमेश्वर कहता, मैं तुझे सब कुछ नहीं बताऊंगा, मैं तुझे आधी बात बताऊंगा। And other parts are going to come from your 3 spiritual advisors. दूसरे आधी बात जो है तेरे और जो 3 आत्मिक अगुवे हैं उनके द्वारा मैं तुझे बताऊंगा। So I go to one of my advisors in the area of health, and he says, Mark, if you want to be healthy, you should take these herbs. और मेरे जो आत्मिक सलाहकार हैं उनके पास जाके मेरे स्वास्थ्य के बारे में बात करता हूँ। वो कहते हैं कि मार्क, अगर तू चंगाई पाना चाहता है तुझे ये करना होगा। And that's fine. God gave herbs for the service of mankind. I can do that. और परमेश्वर जो है आत्मिक अगुवों को सेवा के लिए दिया है, मैं वो कर सकता हूँ। I go to another spiritual advisor, and he says, Mark, you need to exercise. और एक आत्मिक अगुवे के पास मैं जाता हूँ और वो कहते हैं कि मार्क, तुझे व्यायाम करना होगा। That's fine. I can exercise and get my body moving. और मैं ये कर सकता हूँ, मैं व्यायाम करूंगा ताकि मेरे शरीर जो है वो चालू रहे। Because if we keep our body moving, we're much healthier. यदि हमारे शरीर चालू रहेगा तो हम स्वास्थ्यवान रहेंगे। I go to my third spiritual advisor. He says, Mark, you really do need to eat properly. और मैं अपने तीसरे आत्मिक अगुवे के पास जाता हूँ, वो ये कहते कि मार्क, तुझे अच्छे से भोजन करना है। Now, I don't like that guy very much because he's in the diet, and that's why I don't like him. और इसीलिए उस व्यक्ति मुझे पसंद नहीं है। वो हमेशा जो है अपने शरीर का देखभाल के लिए कम भोजन खाता है। But he said, Mark, you need to eat something like the Daniel diet or the Genesis diet or something like that. और वो मुझे ये कहेगा कि मार्क, तुझे उत्पत्ति का भोजन के जैसा कुछ खाना पड़ेगा, नहीं तो दानियल का भोजन के जैसा कुछ खाना पड़ेगा। I mean, Daniel ate fruits, veggies, and water, and his skin glowed. और दानियल जो है फल खाया, साग सब्जी खाया, पानी पिया, और उसके जो त्वचा है वो चमकता रहा। And your skin glows because your body's healthy. आपका शरीर स्वस्थ है, इसीलिए आपका त्वचा चमकता है। Now, if I receive the counsel of all 3 of these people and act on it, यदि इन 3 लोगों का सलाह में लेके उसे काम में लगाऊं, plus I receive my own journaling and act on that, और मेरे अपना लेख है जो प्रभु से मुझे मिला है, उसी के अनुसार यदि मैं काम करूंगा, plus I say, hooray, thank you for healing me, God. और मैं ये कहूं कि परमेश्वर मुझे चंगाई देने के लिए तेरा धन्यवाद हो। Do you think I have a better chance of being healed क्या आपको लगता है कि मुझे चंगाई पाने में आसान होगा than if I just said, hooray, thank you for healing me? मैं सिर्फ ये कहूं कि परमेश्वर मुझे चंगाई देने में तेरा धन्यवाद करता हूं। I think I have a better chance of being healed. और मैं सोचता हूं अगर ये सारे काम मैं करूंगा तो मुझे चंगाई पाने में आसानी होगी। And so this is the approach that I use. और यही वो तरीका जिसका मैं व्यवहार करता हूं। And this is the approach that I'm going to suggest you to use also. और यही वो तरीका है, मैं आपको सुझाव दूंगा कि आप भी अपने जीवन में व्यवहार करें। Yes, you have a wonderful new hotline from God, but He's not going to give you everything through that one hotline. हाँ, आप सीधे तौर से परमेश्वर से सुन सकते हैं, मैं इस बात को मानता हूं, लेकिन वो सीधे तौर से जब प्रभु से सुनते हैं उसके द्वारा परमेश्वर आपके जीवन में सब कुछ नहीं देने वाला। So how about if we close and you just do some journaling? अगर आप कुछ लेख लिखना शुरू करें और उसके बाद हम समाप्त करें तो कैसा रहेगा? How about just a wide open question? और एक बड़ी सवाल सबको पूछकर अगर हम समाप्त करें तो कैसा रहेगा? Lord, what do you want to say to me? परमेश्वर, तू मुझे क्या कहना चाहता है? So why don't you write that on a sheet of paper? क्यों ना आप उसे कागज पर लिख कर रखें। Lord, what do you want to say to me? परमेश्वर, तू मुझे क्या कहना चाहता है? And then I want to give you about 5 minutes after you turn the tape off where you just journal and write down what God is saying. अभी ये डीवीडी को आप बंद कर दें और 5 मिनट तक आप सोच के लिखना शुरू करें।
And then when you're done journaling, just share it with some people in your group. और जब आप लिखना समाप्त करते हैं, अपने दल के कुछ लोगों के साथ इस बात को बांटें। Read your journaling to them. आप अपनी लेख को दूसरों के साथ बांटें And let them confirm it's God. और इस बात को वो सिद्ध करें कि वो परमेश्वर है जो जिसने आपसे बात किया है। And then let a few people come to the front of your room and just share their journaling with everyone. और कुछ लोग जो है सामने आके अपने लेख जो है सबके सामने बताएं। So you get alone with Jesus in a scene that's comfortable for you. और ऐसे एक तस्वीर अपने दिमाग में सोचे जो आपको आराम लगता है, यीशु और आप हो। Just put a big smile on your face. अपने चेहरे में आप मुस्कुराइए। Let Jesus put his arm around you and just hold you tight. यीशु अपने कांधे को, अपने हाथ को आपके कांधे पर रखें। And just get alone with Jesus and just write for 5 minutes. यीशु के साथ आप पैदल चलना शुरू करें। And Lord Jesus, we thank you for what you speak into each of our hearts. प्रभु यीशु आपका धन्यवाद करते हैं हम सबके साथ जो आप बात कर रहे हैं। In Jesus' name, यीशु के नाम से amen. आमीन। Amen. We are excited to share 2 more samples of journaling with you. हम उत्साहित हैं कि हम आपके बीच में 2 और उदाहरण आपके बीच में बांट सके कि लोगों ने परमेश्वर से सुनकर अपने लेख को लिखा। And we have Spurgeon and Sunil with us today. और हमारे साथ स्पर्जन और सुनील है। And it's good to have you here. और ये बहुत भला है आपको हमारे बीच में पाकर। And Spurgeon, we're going to start out with you. स्पर्जन, हम आपके साथ प्रारंभ करेंगे। The journaling that you're going to share with us, did it happen in the first week of your journaling, was it? Yes, or sir. First week of your journaling. Yeah. और जो लेख आप हमारे बीच में बांट रहे हैं ये आपके लेख लिखने के पहले सप्ताह में हुआ? हाँ, ये मेरे पहले सप्ताह में ही हुआ। So how about if you share with us the question you asked the Lord and what he said back? क्यों ना आप हमारे बीच में उस सवाल को बांटे जो आपने परमेश्वर से पूछा और परमेश्वर ने आपको उसका क्या जवाब दिया, ये भी आप हमें बताएं। When I was doing this journal, जब मैं ये लेख लिख रहा था, I could not concentrate on God. मैं प्रभु पर ध्यान नहीं लगा पा रहा था। But later I concentrated. फिर थोड़े समय बाद मैं परमेश्वर को ध्यान लगा पाया And I asked God, और मैं परमेश्वर से पूछा, what do you want to say to me? आप मुझसे क्या कहना चाहते हैं? And he said, और प्रभु ने कहा, Lord, son, don't be despondent. बेटे तू निराश ना हो, I am with you. मैं तेरे साथ हूँ। I am the one who can rescue this world. मैं ही हूँ जो इस पृथ्वी को बचा सकता हूँ। You have to live in this world तुझे इस दुनिया में जीना है just like a fish of sea. उस रूप से जिस तरह से एक मछली समुद्र में रहती है। The water of sea is salty, समुद्र का पानी तो खारा है, but fish never observe. पर मछली उस नमक को नहीं सोखती। Fish only observe life from water. मछली पानी में से सिर्फ जीवन को सोखती है। Likewise in this world, उसी रूप में इस दुनिया में sin is everywhere. पाप तो हर जगह है। You have to observe life rather than sin. तुझे जीवन को सोखना है, पाप को नहीं। If you will live like that, अगर तू इस रूप से जिएगा, I will give you the eternal life मैं तुझे अनंत जीवन दूंगा which will never perish. जो कभी नाश ना होगी। Amen. आमेन। Let's give them a hand, those who are watching. आइए जो लोग देख रहे हैं आप ताली बजा के इनका उत्साहन बढ़ाए। Thank you for sharing that, Spurgeon. हम आपका धन्यवाद करते हैं स्पर्जन कि आपने हमारे बीच में इसको बांटा। It's 100% God. ये 100% परमेश्वर की वाणी है। So you are connected, you're doing the right thing. आप परमेश्वर के साथ जुड़े हुए हैं, आप सही कार्य को कर रहे हैं। Amen. आमेन। Sunil, how about what did you ask the Lord? What did he say to you? सुनील, क्यों आपने परमेश्वर से क्या पूछा और परमेश्वर ने आपसे क्या कहा? It was the second day of my journal. Okay. ये मेरे लेख लिखने का प्रारंभ करने के बाद दूसरा दिन था। First day I wrote a love letter to Jesus. Okay. पहले दिन मैंने परमेश्वर को एक प्रेम पत्र लिखा And he replied me. और दूसरे उसका उन्होंने जवाब दिया And it was really excellent. और वो बहुत मेरे जीवन में आशीष था And I was really excited about it. और मैं इसके बारे में बहुत उत्साहित था दूसरी बार लिखने के बारे में। Next day early in the morning I was again excited. दूसरे दिन जब मैं लिखने के लिए आया तब मैं और बहुत ज्यादा उत्साहित था। I took my pen and paper.
मैंने अपना कलम और कागज को लिया। and I said, Lord, what do you want me to do? प्रभु तू क्या चाहता है कि मैं करूं? I was very much excited. मैं बहुत उत्साहित था And I told the Lord, और मैंने प्रभु से कहा, Lord, I am your precious child. प्रभु मैं तेरा बहुमूल्य पुत्र हूँ। Yesterday I learned that you are always with me. कल मैंने यह सीखा कि तू हमेशा मेरे साथ है And I saw you yesterday. और कल मैंने तुझे देखा था And today also you are with me. और आज भी तू मेरे साथ है। And my question was, what you want me to do for you? और फिर मैंने प्रभु से सवाल पूछा कि परमेश्वर तू क्या चाहता है कि मैं तेरे लिए करूं? And I saw myself as a 7 or 8-year-old child. और मैं अपने आप को एक 7 या 8 साल के लड़के के रूप में देख रहा था And I could see the smiling on his face. और मैं प्रभु के मुख पर एक बड़ी मुस्कुराहट को देख सकता था। He told me, उसने मुझसे कहा, I'll just read it for you. मैं आपके बीच में इस बात को पढ़ना चाहूंगा। Dear child, प्रिय पुत्र, you are lost but now you are found. तू खो गया था पर अब तू मिल गया है। You were dead but now you are alive in me. तू मर चुका था लेकिन अब तू मुझ में जीवित है। Do you know I gave my everything to get you back? क्या तू जानता है कि मैंने अपना सब कुछ तुझे वापस पाने के लिए दे दिया। As you became my obedience child जैसे तू मेरा आज्ञाकारी पुत्र बन गया है and learning to love me and spend time with me, और तू ये सीख रहा है कि तू मुझसे प्रेम और करे और मेरे साथ समय बांटना सीख रहा है। yes, I have some work for you. मेरे पास तेरे लिए कार्य है। I was excited to know. और मैं बहुत उत्साहित था जानने के लिए कि ये क्या है। And before I could say anything, और मेरे कुछ कहने से पहले ही Jesus again smiled and said, परमेश्वर फिर से मुस्कुराए और कहे, don't worry. चिंता ना कर, You will not do any work, but I will do it for you. तुझे कुछ कार्य करने की जरूरत नहीं है लेकिन मैं तेरे लिए करूंगा। I asked the Lord, मैंने प्रभु से पूछा, Lord, what is that work is all about? प्रभु ये कार्य किस बारे में है? Then Jesus replied, फिर यीशु ने कहा, child, पुत्र, do not be excited about work. कार्य के बारे में उत्साहित ना हो। I have already told you, मैं तुझे पहले ही कह चुका हूँ, my yoke is easy मेरा जुआ आसान है and my burden are light. और मेरा भार हल्का है। Just be in my presence. मेरी उपस्थिति में बना रहे। Then he told me, फिर उसने मुझसे कहा, it is not time to discuss about the work. यह काम के बारे में बात करने का समय नहीं है। I have just found you after a long time. मैं तुझे बहुत समय बाद मिला हूँ। I want to spend time with you. मैं तेरे साथ समय बिताना चाहता हूँ। The work will just happen. काम तो हो जाएगा। You know, I decide and thing exist. और तू जानता है कि मैं सिर्फ ये निर्णय लेता हूँ और चीज बन जाती है। I speak and thing creates. मैं सिर्फ बोलता हूँ और चीजों की सृष्टि हो जाती है। So don't worry about the work. इसलिए तू काम की चिंता ना कर। You do whatever you see me doing. तू जो मुझे करते हुए देखता है वही कर। I have seen you struggling a lot. मैं तुझे बहुत संघर्ष करते हुए देख चुका हूँ। Because you will never look at me. क्योंकि तू मेरी ओर नहीं देख रहा था। You will work of your own. तू अपने परिश्रम से कार्य कर रहा था। I would keep on looking at you. मैं लेकिन तेरी ओर देखता रहा। But you not even once look at me. तू एक बार भी पलट के मेरी तरफ तूने नहीं देखा। Busy working hard. तू परिश्रम करने में, मेहनत करने में तू व्यस्त था। Finally no result. लेकिन तुझे उसका कोई उत्तर नहीं मिला, उसकी कोई आशीष नहीं मिली। Then I told Jesus, फिर मैंने प्रभु से कहा, Jesus, I'm really sorry about it. यीशु मैं इस बारे में बहुत क्षमा मांगता हूँ, मैं बहुत दुखी हूँ। I know I hurt you. मैं जानता हूँ कि मैंने आपको दुख पहुँचाया है। Then Jesus replied, फिर यीशु ने कहा, oh that's okay. अरे ये तो चलता है बेटे, I have already forgiven you. मैं तुझे पहले से ही क्षमा कर चुका हूँ। Do you know I have given my righteousness to you? तू जानता है कि मैंने अपनी धार्मिकता तुझे दी है। I have given you the garment of righteousness. मैंने तुझे धार्मिकता के वस्त्र पहनाया है। So let's not talk about your mistake or sin. तो तेरे गलती या तेरे पाप के बारे में बात नहीं करते। When you are asking me about your work, जब तू अपने कार्य के बारे में मुझसे पूछ रहा है, just do what I say. जो मैं कहता हूँ वही कर। Because when I say,
क्योंकि जब मैं कहता हूँ thing creates, चीजों की रचना हो जाती है, and do what I do, और जो मैं करता हूँ वही कर, because I am the one who make everything. क्योंकि मैं ही हूँ जिसने हर चीज को बनाया है। One thing I want to let you know, एक चीज मैं तुझे बताना चाहता हूँ it is not you will be doing the things, कि तू कार्य को नहीं करेगा, but your heavenly Father, पर तेरा स्वर्गीय पिता, your friend, तेरा मित्र, your beloved, तेरा प्रेमी I am, जो मैं हूँ, I will do it through you. मैं ये कार्य तेरे लिए करूँगा। Work is not your concern, काम तेरे ध्यान, तुझे काम के बारे में ध्यान करने की जरूरत it नहीं, is my concern. ये मेरा मुद्दा है। ये I will fulfill my plan through your life मैं अपने मकसद को तेरे द्वारा पूरा करूँगा, as you spend time with me. जिस तरह से तू मेरे साथ समय को बिताता है। Your heavenly Father, Jesus. तेरा स्वर्गीय पिता यीशु। Everyone should give him a hand. सबको इस ताली बजा के इनका उत्साहना बढ़ाना चाहिए। Sunil, thank you for sharing that. सुनील, हम आपका धन्यवाद करते हैं कि आपने हमारे बीच में इस बात को बांटा। I really thank God. मैं परमेश्वर का सच्चे रूप से धन्यवाद And करता once हूँ। again, I want to thank you, Dr. Mark. और मैं एक और बारी आपका धन्यवाद करना चाहता हूँ डॉक्टर मार्क। Thank you for helping me to meet my friend, my lover, my father. मैं धन्यवाद करता हूँ कि आपने मेरे मित्र, मेरे प्रेमी और मेरे पिता से मिलने में मेरी मदद करी। You are welcome. मैं आपका यू आर वेलकम। And to each person who's watching, I'd like to say this. और जो हर एक व्यक्ति जो देख रहा है, मैं उनको ये बताना चाहूँगा, The Lord is a wonderful counselor. प्रभु एक अद्भुत परामर्श देने वाला व्यक्ति है। And he's given us tremendous counsel in these journaling sessions. और इन लेखों के समय में जब हमने ये लेखों को लिखा, परमेश्वर ने हमें सलाह दी, परामर्श दिया। He refocuses our priorities even. वह हमारी प्राथमिकताओं को बदलता है। And I found that as I journaled, he transformed my life. और मैंने पाया कि जिस तरह से मैंने इन लेखों को लिखना शुरू किया, परमेश्वर की वाणी को सुन के उसने मेरे जीवन को बदल दिया। And I promise you, if you'll journal for 3 to 6 months, he will transform your life also. और मैं आपको वादा करता हूँ कि अगर आप 3 से 6 महीने तक इस कार्य को करते रहेंगे, परमेश्वर की आवाज को सुन के लिखेंगे, तो वह आपके जीवन को बदल देगा। So I pray for God to bless and anoint you as you journal this week. इसलिए मैं प्रार्थना करता हूँ और आपको अभिषेक करता हूँ कि जिस तरह से आप इस सप्ताह में परमेश्वर की वाणी से सुन के लिखते हैं, God bless you. परमेश्वर आपको आशीष दे। Amen. आमेन।